वेलकम टू गाइस माय यूट्यूब चैनल। और आज के इस वीडियो में मैं इस पेंसिल से एक सोल्डरिंग आयरन बनाने वाला हूं। तो दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, और आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। तो ये देखिए दोस्तों, आपको यहाँ कुछ इस तरह से इस पेंसिल को यहाँ छील लेनी है। तो सिंपली दोस्तों, आपको यहाँ कुछ इस तरह का तार चाहिए और यहाँ पर आपको फिक्स करना है ये तार कुछ इस तरह से। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा सोल्डरिंग आयरन तैयार हो चुका है। मैं इसे टेस्ट करने वाला हूँ।